हाय फ्रेंड्स, दिवाली के बाद ये मेरी पहली वीडियो है। एक्चुअली में क्या है, मैं बीमार पड़ गई थी, कफ कोल्ड बुखार वगैरह हो गया था। लेकिन बट उसी से मुझे समझ में आया कि मैं थोड़ी सी ये वीडियो बनाने में या ये काढ़ा बनाने में जो मैं बना के रखती हूँ बच्चों के लिए, मैं लेट हो गई हूँ। तो मैंने सोचा, आज मैं थोड़ी ठीक थी तो मैंने सोचा ये बना दूँ। तो इसमें है 200 ग्राम के करीब आपका अदरक, फिर काली मिर्च, 1 स्पून काली मिर्च है, 8 से 10 लौंग है, और ये दालचीनी का छोटा-सा टुकड़ा है, दालचीनी का, ये दालचीनी का टुकड़ा है, ठीक है? उसके बाद एक गुड़ है। गुड़ तो आपको अपने हिसाब से लेना है कि आपके बच्चे मीठा कम खाते हैं या ज़्यादा खाते हैं, या आप मीठा ज़्यादा खाती हैं या कम खाती हैं। और ये तुलसी के पत्ते पत्ते हैं, ढेर सारे तुलसी के पत्ते हैं। इसमें मैं थोड़ा-सा एक चीज़ और मिलाती हूँ, मेरे पास है नहीं, मुलेठी मैं मिलाती हूँ इसमें। लेकिन मुलेठी आज मेरे पास थी नहीं, और मेरे बेटे को खाँसी ज़्यादा हो रही थी, तो इसकी वज़ह से मुझे ये बनाना आज नेसेसरी हो गया। तो मैं इसको बना रही थी और मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। चलिए बनाते हैं। और ये सारा का सारा इस जार में ट्रांसफ़र करना पड़ेगा, क्योंकि ये हमें फाइन पेस्ट बनाना है पहले। फाइन पेस्ट बनाने के लिए अदरक मैंने बहुत अच्छे से पहले ऑलरेडी धो रखे हैं, तो हम इनको थोड़े-थोड़े, छोटे-छोटे टुकड़ों में। और एक चीज़ और, अगर इस टाइम आपके पास कच्ची हल्दी हो ना, तो मेरे पास कच्ची हल्दी नहीं है। मैं इसमें आधे स्पून के आसपास जो मेरे पास हल्दी है, मैं वो इस हल्दी मिलाऊँगी इसमें। अगर आपके पास कच्ची हल्दी हो ना, तो आप इतनी सी गाँठी कच्ची हल्दी के भी इसमें मिक्स कर सकते हो। उससे और ज़्यादा ये बूस्टर बन जाएगा और अच्छा इसमें इफ़ेक्ट आ जाएगा। मेरे पास कच्ची हल्दी और मुलेठी आज दोनों ही नहीं है। तो हल्दी का तो ऑप्शन है मेरे पास कि मैं उसमें, क्योंकि जो मैं हल्दी मसाले घर में यूज़ करती हूँ ना, मैं सारे साबुत मसाले लाके घर पे खुद ही पीसती हूँ। मैं बाहर से पिसे-पिसाए मसाले नहीं यूज़ करती हूँ। अब जैसे कि मैंने चॉप कर दिए, अब इनको भी हम मिक्स कर देंगे। और मेरी ये तुलसी, बस इस टाइम हम जो गुड़ है ना, इसको यूज़ नहीं करेंगे। इसको मैं बाद में थोड़ा-सा कद्दूकस कर लूँगी, और कद्दूकस करके फिर धीरे-धीरे डालूँगी, जितना भी मेरे को मीठा चाहिए होगा। ये हम कर लेते हैं, और ये करने के बाद इसका फाइन पेस्ट बना के लाती हूँ मैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसको चॉप करके लेके आ गई हूँ, है ना? ग्राइंड कर दिया है बहुत अच्छे से। ये बिल्कुल थिक सा पेस्ट हो गया है। मैं आपको दिखाती हूँ। इसमें पीसते समय मैंने थोड़ा-सा पानी का यूज़ किया है ना? पानी का यूज़ करके ही ये इस तरीके सा हुआ है। अब हम इसको छानते हैं। तो छानने के लिए मैंने, ये कपड़ा मेरा ऑलरेडी एक कॉटन का कपड़ा है, जो कि मैं सिर्फ़ इन सब चीज़ों के लिए ही यूज़ करती हूँ। ये देखिए, मैंने डाला इसमें कपड़े में, और है ना? कितना सारा इसमें रस निकल, इतना मैंने पानी भी नहीं डाला था। पानी एक्चुअली में मैंने सिर्फ़ पीसने के लिए कि ये स्मूथली पिस जाए, उतना ही यूज़ किया था। लेकिन आप देख रहे हैं कितना सारा पानी बन गया है इसका। इसमें मैं थोड़ा-सा और डालती हूँ, जो ये ऑलरेडी है इसके अंदर। आप देख पा रहे हैं कितना, मैंने कितने अच्छे से इसको, जितने अच्छे से मैं निचोड़ सकती थी उतने अच्छे से मैंने इसको निचोड़ दिया है। अब जो ये जो पेस्ट बचा है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। इस पेस्ट को मैं एक डब्बे में रखूंगी, इसको भी मैं फेंकती नहीं हूँ। इसको मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना बचा है वेस्टेज, ये देखिए।
इसमें डाल के दिखाती हूँ मैं आपको। मैं इसको बिल्कुल नहीं फेंकती हूँ। ये देखिए, ये जो वेस्टेज पड़ी है ना, ये सारी सुबह शाम जब मैं ग्रीन टी पीती हूँ या मेरे हस्बैंड चाय पीते हैं, तो ये सब वहीं पर ही यूज होता है। इसको हम फेंकते नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। आप इसको समेटते हैं और देन अब हम कढ़ाई की तरफ आते हैं। मैंने ये एक चूल्हा जला दिया है और कढ़ाई मेरी छोटी सी कढ़ाई है, ये लोहे की कढ़ाई है। कोई भी इस तरीके का आइटम बनाओ ना, तो वो लोहे की कढ़ाई में ही आपको बनाना चाहिए। मैं लोहे की कढ़ाई में ही बनाती हूँ, ताकि बच्चे को ये खा रहे हैं बच्चे, तो उनको कुछ आयरन भी उन्हें मिले, क्योंकि सब्जी आजकल बच्चे खाना पसंद नहीं करते, क्योंकि टेस्ट थोड़ा डिफरेंट हो जाता है ना। लेकिन फिर भी मैं बनाती हूँ। मैं तो खैर अपने बच्चों को सब कुछ, मेरे हस्बैंड भी गुस्सा खिला के खिला ही देते हैं कि नहीं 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 खाना है, नेसेसरी है आप लोगों के लिए, तो हम तो बच्चों को दे देते हैं। अब इसमें हम यूज करेंगे देसी घी। देसी घी हमारे कफ को गले से नीचे, छाती से नीचे करने में हेल्प करता है। कफ के लिए बहुत यूजफुल होता है देसी घी। लेकिन ऐसे नहीं कि जैसे आप रोटी में लगा के खा लो, ऐसे ये सब कुछ नहीं करना। मतलब इस तरीके का जो हम कोई भी काढ़ा वाड़ा बनाते हैं या कुछ करते हैं, तो उसमें देसी घी बहुत, आपको ऐसा बोलते हैं ना, सोने पे सुहागा किसी भी चीज का, बस वही काम करता है देसी घी इसमें। तो अब जो हमने ये पेस्ट बनाया था, इस पेस्ट को हम इसमें डाल देते हैं, जो हमने पानी निकाला है। अब ये पानी को हमें अच्छे से पकाना है। पकाने का मतलब सिर्फ इतना होता है कि हमारा जो हम स्टोर करके रखते हैं ना इसको, तो स्टोर करने में कोई दिक्कत ना हो। अगर कुछ लोग कहते हैं कि हमें डेली डेली खाना है, तो आप डेली डेली प्रोसीजर करना बहुत मुश्किल होता है ना, कि आप इसे करो, और ये थोड़े से को बनाना भी बहुत मुश्किल हो जाता है, कि रोजाना छानो, फिर बनाओ, फिर बच्चों को खिलाओ। तो मैं पहले से ही एक थिक पेस्ट बना के रख देती हूँ। तो सो दैट जैसे भी मुझे बच्चों को देना होता है, मैं एक थोड़ा सा कांच के बाउल में लेके फिर माइक्रोवेव कर लेती हूँ, और वो थोड़ा गर्म हो जाता है, हल्का गुनगुना हो जाता है, तो फिर सो दैट मैं बच्चों को दे देती हूँ। इसी बीच मैं गुड़ को कद्दूकस करती हूँ, जब तक ये पक रहा है। ये देखिए, इतनी देर में हम गुड़ को कद्दूकस कर लेते हैं, है ना। अभी तो मैंने इतना ही गुड़ ले रखा है, और फिर देखते हैं इसकी क्वांटिटी कितनी बनती है और कितना, क्योंकि मैं बंद करने से पहले ना एक बार बच्चों को चखा लेती हूँ। फिर बच्चे नहीं खाएंगे तो फिर मेरे लिए फिर यूजफुल नहीं हुआ ना, यूजलेस हो गया। तो मैं इसलिए बच्चों से पूछ के ही इसमें गुड़ कम या ज्यादा डालती हूँ, क्योंकि खाना उन्होंने ही है। मैं तो कम भी होगा तो खा लूंगी, ज्यादा भी होगा तो खा लूंगी, मुझे तो कुछ नहीं है। तो इसीलिए मैं अपने बच्चों को टेस्ट जरूर करवाती हूँ इसको बंद करने से पहले। गुड़ से ना ऐसे कद्दूकस करने से मेरे को एक बात याद आती है। जैसे हम पहाड़ी है ना, तो हमारी मकर संक्रांति आती है, घुघुती बनानी होती है हम लोगों को। तो पहले मम्मी करवाती थी ये सारा प्रोसीजर, कि कद्दूकस कर लो, जल्दी हो जाएगा, पानी वो हो जाएगा, नहीं तो लेट लगता है गैस पे। तो ये कद्दूकस करके, हम कद्दूकस लेके हम सुबह सुबह बैठे रहते थे और इसको कद्दूकस कर रहे होते थे। मतलब बहुत सारी बातें होती है ना, चली जाती हैं बचपन की, लेकिन याद रहती हैं किस किस तरीके से मम्मी काम करवाती थी और हम लगे रहते थे उस पे। चलो कोई बात नहीं, वक्त आता जाता रहता है, अच्छा बुरा जैसा भी है, बस यादें छोड़ जाता है। ये देखिए, है ना, कद्दूकस हो गया ना। अब हम इसको, जब ये बन जाएगा थोड़ा सा, देखिए यहाँ भी बॉईल आना स्टार्ट हो गया है। तो जैसे जैसे थिक पेस्ट होता जाएगा ये, तो फिर हम इसमें डालेंगे, क्योंकि गुड़ को हम ज्यादा नहीं पका सकते हैं, गुड़ को ज्यादा पकाना भी नहीं होता है।
क्या हुआ आरव? अरे तुम इधर लगा दो ना उसका कार्टून, तुमने वहां बांध दिया उसको, बांध के कोई बच्चा रहता है? हैं? मैं नहीं हूं ना वहां पर। तुम बच्चों के साथ बच्चे जैसी बातें करते ही नहीं हो। हैं? हाँ, ये देखिए, है ना, कितना था कितना हो गया। बस, और ये ब्लैक हो गया, ये कढ़ाई का जो आयरन आयरन की जो कढ़ाई यूज की है, लोहे की जो कढ़ाई यूज कर रखी है, उसका एसेंस भी इसमें आ रहा है। तो यानी कि बच्चों को अगर हम 1 स्पून ये खिलाते हैं तो हम साथ के साथ बच्चों को आयरन भी दे रहे हैं। और इसमें मैं गुड़ डाल दूंगी तो ये सोने पे सुहागा हो जाएगा। हाय फ्रेंड्स, देखिए ये कितना नीचे हो गया ना, कितना भरा हुआ था ऊपर तक। अब हम इस स्टेज में इसमें ये जो हमने गुड़ कर रखा था ना, हम गुड़ डालेंगे। तो ये थोड़ा सा गुड़ से ठीक हो जाएगा, लेकिन गुड़ को हम ज़्यादा पकाएंगे ही नहीं। गुड़ जैसे ही मेल्ट हो जाएगा हम इसको निकाल देंगे नीचे। बस मैं ऐसे ही रखती हूँ, और ये फ्रिज में भी रखे रखे ना थोड़ा सा हो जाता है और थिक हो जाएगा। तो जैसे ही इसका गुड़ मेल्ट हो जाएगा मैं इसको नीचे निकाल दूंगी। देखिए कद्दूकस करने से कितनी जल्दी से प्रोसीजर हो गया ना। मैं तो अगर कद्दूकस नहीं करती ना, ऐसे ही कूट कूट के डाल देती, तो ये इतनी जल्दी नहीं होता। और गुड़ को हमें ज़्यादा वो नहीं करना, ज़्यादा ना पकाना नहीं होता है इसमें। और ये जो भी काम हो रहा है ना, ये बहुत धीमी आंच पे हो रहा है। तो आपको जो लो को है ना बहुत स्लो करके रखना है, जितना आप स्लो कर सकते हो उतने स्लो पे आपको पकाना है। और मेरी लोहे की कढ़ाई बेशक बहुत छोटी है, लेकिन बट इसका तला बहुत हैवी है। तो ये इसमें मैं इस तरीके के वर्क बहुत अच्छे से कर पाती हूँ। अब मैं इसका मीठा चेक कराऊंगी अपनी बिटिया को, क्योंकि ऑलमोस्ट गुड़ उसमें हो गया है। तो मैं इसे बंद ही कर दूंगी, बंद कर देती हूँ और बिटिया को चखाती हूँ। ये देखिए बिटिया को टेस्ट कराया मैंने। कैसा बेटा, मीठा? ये देखिए मैं आपको पास से इसका लुक दिखा देती हूँ, देखिए कितना अच्छा लुक आ रहा है इसका, है ना। तो अब हम इसको रख देंगे, क्योंकि मेरी बेटी ने भी बिल्कुल एग्री कर दिया है कि मीठा ठीक है। तो मैं इसको ठंडा करके फिर किसी कांच के जार में, जो बाउल्स कांच के होते हैं ना, मैं उसमें इसको स्टोर करके रख देती हूँ। ओके। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे और हेल्पफुल लगती हो तो प्लीज़ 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 उसको लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा। मैं आपकी सावित्री रावत। प्लीज़ थोड़ी सी, क्योंकि आप लोगों का सपोर्ट ही चाहिए जिससे कि मैं आगे बढ़ सकूं। ओके, थैंक यू।